दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक चैलेंज दूंगा। इस चैलेंज में आपको सिंपली क्या करना है कि जो भी मैं बोलूं उसका आपको उल्टा करना है और लास्ट में मैं आपको इस चैलेंज में हरा दूंगा। ध्यान से सुनना, जो भी मैं बोलूं उसका आपको उल्टा करना है। ठीक है, तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको इस वीडियो को डिसलाइक करना है। यदि आपने इस वीडियो को लाइक किया है तो आप पहले राउंड को जीत चुके हैं। शाबाश बेटा। अब आपको हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करना है। अब आपको कमेंट सेक्शन में पिन हुए वीडियो को देखना है। जो भी व्यक्ति कमेंट सेक्शन में देखने गया वो इस चैलेंज को हार चुका है और जो नहीं गया है उनके लिए वेल डन।